अमरावती जिल्ह्यातील अंशकालीन निदेशकांची दिवाळी अंधारात गेली आहे पाच महिन्यांपासून मानधन न मिळाल्यामुळे या शिक्षकांची आर्थिक परिस्थिती बिकट झाली आहे शासन निर्णयात स्पष्ट मानधनाचा उल्लेख असतानाही त्याची अंमलबजावणी होत नाही असा आरोप निदेशकांनी केला आहे अमरावती जिल्हा अंशकालीन निदेशक कृती समितीच्या वतीने मनपा आयुक्त यांना निवेदन देण्यात आलं आहे अमरावती जिल्ह्यातील स्थानिक स्वराज्य संस्थेतील उच्च प्राथमिक शाळा जिल्हा परिषद नगर परिषद आणि महानगरपालिकेच्या शाळांमध्ये बालकांचा मोफत आणि सक्तीचा शिक्षणाचा अधिकार अधिनियम दोन हजार नऊ नुसार कला क्रीडा आणि कार्यानुभव या विषयांकरिता अंशकालीन निदेशक रुजू करण्यात आले होते महाराष्ट्र शासनाच्या पाच जून दोन हजार पंचवीसच्या सुधारित धोरणानुसार या निदेशकांना बारा ते अठरा हजार रुपये मानधन निश्चित करण्यात आले तथापि मागील पाच महिन्यांपासून क्रीडा व कार्यानुभव विषयाच्या निदेशकांना एक रुपया देखील मानधन मिळालेले नाही या विलंबामुळे त्यांची दिवाळी अक्षरशः अंधारात गेली आहे घर खर्च प्रवास खर्च आणि शैक्षणिक जबाबदाऱ्या पार पाडताना त्यांना अनेक आर्थिक अडचणींचा सामना करावा लागत आहे या अन्यायाविरोधात आवाज उठवत अमरावती जिल्हा अंशकालीन निदेशक कृती समितीचे अध्यक्ष एजाज अहमद अब्दुल चाक यांच्या नेतृत्वाखाली मनपा आयुक्तांना निवेदन देण्यात आले या निवेदनात तातडीने मानधन मिळवून देण्याची मागणी करण्यात आली अन्यथा निदेशकांना आंदोलनाचा मार्ग स्वीकारावा लागेल असा इशारा समितीने प्रशासनाला दिला आहे शिक्षण विभागाने तातडीने दखल घेऊन या अंशकालीन निदेशकांना न्याय मिळवून द्यावा अशी कड़ी शिक्षण क्षेत्र होत आहे शिक्षकों की तरह आजकालय निदेशक भी कला कार्य अनुभव और क्रीडा ये विषयों के लिए कार्यरत है हम लोग सन 2012 से महानगर पालिका में सेवा दे रहे हैं इसके बावजूद भी है जो है हर साल हम लोगों को पेमेंट के लिए बार बार जो है वो तकलीफ दी जाती है अभी पाँच महीने हो गए हम लोगों की दिवाली भी अंधेरे में गई है अभी तक हम लोगों का पेमेंट हुआ नहीं हम लोगों ने शिक्षण विभाग में बार बार इसकी जो है रिक्वेस्ट की लेकिन वो लोग अभी तक इसके लिए कन्फ्यूजन में है बार बार बोलते हैं कि भई हम लोगों की निधि कहाँ से आई क्या आई अभी हम लोगों को उसका कन्फर्मेशन नहीं है इसलिए आज माननीय महोत्मा मैडम आयुक्त साहिबा के पास हम लोगों ने निवेदन दिया कि हम लोगों के जो है वेतन मानदान जो है घर से घर मिले अन्यथा लाइलाज मजबूर हम लोगों को आंदोलन का मार्ग स्वीकारना पड़ेगा और इसके अलावा क्या मांग थी तो तो हम लोगों का वेतन हम लोगों को समय भी मिलना चाहिए और छुट्टी हम लोगों को नहीं करना चाहिए अभी सुनने में आ रहा है कि भाई छुट्टी होकर भी हम लोगों को वेतन नहीं मिलेगा बाकी जो शिक्षक है और कल हम लोग खासतौर से विशेष शिक्षक होते हैं लेकिन हमको अंशकालीन बोला गया अंशकालीन होने के बावजूद भी हम लोग फुल टाइम जो है ड्यूटी दे रहे हैं फिर भी जो है हम लोगों को जो है रेड वाइज का वाइज ये दे रहे हैं हम लोग डिमांड करेंगे शासन से हम लोगों को सर सकट पेमेंट मिलना चाहिए और छुट्टियों का वेतन जो है हम लोगों को नहीं करना चाहिए और ऐसी बी आई वगैरह सब आ चुकी है फाजुन वगैरह लेकिन फिर भी हम लोग हम लोगों को जो है पेमेंट बार-बार रोका जा रहा है पाँच महीने से जो है काम पेमेंट नहीं होने के कारण सब सबके सब जो है हम लोगों की आर्थिक परिस्थिति बहुत जंड आ गई है और कोई बोलेगा?